जब पूरा गांव बाढ़ में डूब गया था तब भी एक उम्मीद जिंदा थी मदद की। लेकिन इस बार सेना ने जमीन से नहीं आसमान से उतरकर जवाब दिया। मैं हूँ कमांडर वीर सिंह। हर बच्चा, हर माँ, हर एक इंसान सुरक्षित घर लौटेगी किसी भी कीमत पर। यह सिर्फ एक मिशन नहीं था, ये एक वादा था, भारत की सेना का वादा। मैं सोचा मैं मर जाऊंगा। सेना हमेशा आती है बेटा, हमेशा। वो सिर्फ एक सिपाही नहीं था, वो पूरे हिंदुस्तान की उम्मीद था। अगर आपको भी अपनी सेना पर गर्व है तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।